بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء إن الله على كل شيء قدير نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب يسر ولا تسر وتمم بالخير لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا قال الله تبارك في المقام الآخر قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللہ تعالیٰ کی توفیق اور اس کی رحمت سے سیرت مبارکہ کے سفر کو شروع کریں گے کوئی بات کرنے سے پہلے میں چاہوں گی کہ ہم سب درود شریف پڑھیں بڑی محبت سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک تعلق محسوس کرتے ہوئے اللہم صلی اللہ یہ موضوع اپنی جگہ ایک بہت اہم موضوع ہے لفظ سیرت کا کیا مطلب ہے سارا یسیر و سیر ہم اردو میں ایک لفظ عام بولتے ہیں سیر کرنا یہ وہی لفظ ہے چلنا تو سیرت کیا ہوتی ہے کہ ایک اس طریقے سے سفر طے کیا جاتا ہے کہ جس میں مختلف مراحل آ جاتے ہیں ہم جب اس کو سیرت نبی کہہ دیتے ہیں تو اللہ کے نبی کی سیرت سیرت رسول کہہ دیتے ہیں سیرت محمد کہہ دیتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ سب کا خلاصہ کیا ہوتا ہے کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے بارے میں باتیں جانیں گے اس کے لیے جس کتاب کا انتخاب کیا گیا ہے اس کا نام ہے الرحیکم مختوم نام تھوڑا مشکل ہے جس کو صحیح پرونانسیشن چاہیے ہو وہ سورۃ فجر کی آیت کو دیکھ سکتا ہے یسقون من رحیق مختوم اور وہ پلائے جائیں گے شراب مہر بند کی ہوئی رحیق اور المختوم یعنی الرحیق اور المختوم کا مطلب ہوتا ہے نچڑی ہوئی شراب ایکسٹریکٹ کے معنوں میں مفسر نے اس کا یہ نام کیوں رکھا کہ جیسے شراب پھلوں کا نچوڑ ہوتی ہے نا اس طرح یہ کتاب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا نچوڑ ہے کنسائز بھی ہے بہت مختصر اور جامع انداز میں اس کتاب میں اللہ کے نبی کی سیرت کو دیکھا گیا اور کتاب کے مفسر صفی الرحمن مبارک پوری رحمہ اللہ علیہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کی اس کوشش کو قبول فرمائے بہت ساری کتابیں ہیں سیرت کے موضوع پہ اور انشاءاللہ جب ہم یہاں بات کریں گے تو میں جو آپ کے سامنے چیزیں رکھوں گی اس میں دوسری چیزوں کو بھی کوٹ کروں گی لیکن آپ لوگ ایز اے اسٹوڈنٹ اس کتاب کو اپنے مطالعے میں رکھیں گے یہاں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ لیکچر ہی کے انداز میں ترتیب کے ساتھ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حالات زندگی کو رکھیں گے
और तरीका ये होगा कि हर वीक के बाद जो आपको 3 दिन मिलेंगे, फ्राइडे, सैटरडे और संडे, तो उसमें आपने आपको बता दिया जाएगा कि इस किताब के इस हिस्से से उस हिस्से को आप थॉरली पढ़ लें। लेकिन यहाँ हम उन हिस्सों में से कुछ हिस्सों को हाईलाइट करते हुए अपने अमल के रंग में पढ़ेंगे, क्योंकि किताब तो कभी भी पढ़ी जा सकती है, लेकिन उस्ताद के साथ पढ़ने का एक फायदा होता है, और वो क्या कि इंसान उससे अपने लिए अमली रहनुमाई देखता है। तो इंशाल्लाह ताला हमारे पढ़ने के अंदाज में जो बात होगी वो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के मुख्तलिफ मराहिल को एक चेन की सूरत में देख सके और उससे अमल लेके तबलीग की हिकमतें सीख सके, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन हालात में काम शुरू किया था वो आज के हालात से कुछ ज्यादा मुख्तलिफ नहीं थे। गोया कि हम इस पढ़ने में अल्लाह के नबी का दावती पहलू सामने रखेंगे, क्योंकि बाज़ दफ़ा जब हमें अल्लाह के दीन की बात का मौका भी मिल जाता है लेकिन हमें वो कन्वे करना नहीं आता, और चूंकि कन्वे करना नहीं आता तो बाज़ दफ़ा फायदे की बजाय नुकसान होता है। मैंने ज़ाती तौर पे जब इस किताब को फर्स्ट टाइम पढ़ा कुछ चीज़ें मैंने अपने अंदर महसूस की, उसके बाद मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगी, इसलिए कि फिर आप भी इंशाल्लाह उसी रास्ते के राही हैं तो आप भी उसी चीज को महसूस करेंगे। या आप कह लें कि हम इसको क्यों पढ़ें। पहली चीज, मैंने अपनी जिंदगी में पहली दफा शौरी तौर पे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से गहरी मोहब्बत महसूस की थी इस किताब को पढ़ने के बाद। कि बाज दफा इसको पढ़ते पढ़ते ऐसे भी लम्हे आ जाते थे कि मैं रोने लगती थी और मैं सोचती थी अल्लाह के नबी ने इस प्यारे दीन को हम तक पहुंचाने में इतनी मुश्किलें सही, इतनी तकलीफें सही, हम तो उनको कभी शऊर के साथ दरूद भी नहीं पढ़ते उनके लिए, वो रटा रटाया जो नमाज में पढ़ते हैं वही पढ़ते हैं। यानी ताल्लुक बिर रसूल के नाते से इस किताब ने मुझे बहुत फायदा दिया कि वाकई अल्लाह के नबी एक हीरो से भड़के एक रहबर के तौर पे हमारे सामने आए। फिर दूसरी चीज जो मुझे इस किताब को पढ़ने से मेरे सामने आई वो क्या थी कि मुख्तलिफ मवाके पे सुने हुए वाकयात वो एक चेन में पिरोए गए। बस हम में से बहुत सारों को पता है कि मक्का फतह हुआ था, हम में से बहुत सारों ने सुना हुआ कि सुलह हुदैबिया कब हुई थी, हमें ये भी पता है कि फतह गज़वे तबूक एक बड़ा अहम मौका था, गज़वे बदर बड़ा अहम था, वाकया मेराज हमें मालूम है, हमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 साल शाबे अबी तालिब में घाटी में बंद होने का पता है। अब ये जितने नाम मैंने लिए, सुनने वाले खुद सोचें कि क्या अगर मैं आपको भी मौका दूं तो क्या आप इन सारे वाकयात को तरतीब से बता सकते हैं। इस किताब को पढ़ने से पहले जो मेरे अपने जहन में चीज थी वो ये थी कि सबसे आखिरी मौका जो अल्लाह के नबी सल्लम की जिंदगी में आया वो फतह मक्का का था, और बस मक्का फतह हुआ और आप फौत हो गए। जब मैंने सूरह तौबा पढ़ी और पढ़ाई उसमें, तो उसमें जब देखा कि ये तो कहानी कुछ और है, असल में सूरह तौबा के साथ इस आय किताब का और इस मौजू का बड़ा गहरा ताल्लुक है। वहां जाके जरूरत महसूस होती है कि इंसान इसको पढ़े। आप तो बड़े खुशकिस्मत है, क्या आपको अपनी खुशकिस्मती पे रश्क आ रहा है? कितने लोग हैं जो अपने ऊपर इस वक्त रश्क महसूस कर रहे हैं कि हम इस वक्त इस क्लास में बैठे हुए हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। और कितने हैं जो रहम खा रहे हैं? किसी को अपने ऊपर रहम तो नहीं आ रहा? सही, इंशाल्लाह ताला। थोड़ी सी चीजें आपके सामने आज रखूंगी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में आए तो उस वक्त दुनिया के हालात क्या थे। ये अहम टॉपिक है और इसको अभी यहाँ रखने की जरूरत क्यों पड़ी, इसलिए कि जब हमें कोई दीन की बात या दीन की दावत का काम करने का हुक्म देता है तो हम फौरन अपनी मजबूरियां दिखाने पड़ लगते हैं। आपको क्या पता हालात कैसे हैं, मुश्किलात हैं, हम ये हैं, हम मिनोरिटीज हैं, हम मुसलमान हैं, दिस एंड दैट। तो आप देखेंगे और फिर हम ये भी सोचते हैं कि आज के दौर में दीन की बात करना बड़ी मुश्किल है, हालात बड़े खराब हैं, लेकिन हम देखेंगे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस माहौल में आए वो कौन लोग थे और कहाँ थे और किस तरह हुआ। अब मैं चाहूंगी कि आप नोट्स लें
क्योंकि इन बातों में से अगर आपने किसी चीज को मिस कर दिया तो फिर बाद में आपके लिए मेकअप करना उसको थोड़ा सा मुश्किल होगा। जो लिख सके लिखें, जो छूट जाए उसकी जगह छोड़ दें, अपने साथ वाले को तंग ना करें। और कोई छूट गया तो कोई बात नहीं, ये सब चीजें आपको तरतीब में जो है वो किताबों में मिल जाएंगी। लेकिन इस वक्त चूंकि शुरू के दिन है ना, तो आप लोगों को थोड़ा लिखना मुश्किल लग रहा है, लेकिन आपकी निगाहें मुसलसल अगर अपनी नोटबुक्स पे रहेंगी तो आप इंशाल्लाह ताला ज्यादा एब्जॉर्ब करेंगे। ठीक है, तो हम पहली चीज, पहला टॉपिक जो अपने आज इस सीरत के टॉपिक से मैं शुरू करेंगे वो क्या है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस दौर में दुनिया में आए वो कौन सा दौर था, और वहां उस वक्त क्या मामलात थे, किस किस्म के लोग थे। और सिर्फ हम उन बातों को हाईलाइट करेंगे जिसका हमारे अमल के साथ ताल्लुक होगा। तो पहली बात तो ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अरब में भेजा। अरब के लफ्जी मानी होते हैं सहरा, बेआबो गया जमीन, यानी पानी नहीं कुछ नहीं। और ये लफ्ज जो था जजीरा नुमाए अरब और उसमें बसने वाली कौमों पर बोला जाता था। अरब के तीन तरफ पानी है और दूसरी तरफ चौथी तरफ खुश्की है, पानी की कमी थी उस इलाके में। तीन किस्म की कौमें थी जो मक्का और उसके इर्द गिर्द में आबाद थी। एक कौम को कहते थे अरब बायदा, बायद दूर के लफ्ज से है। ये वो कौमें थी कि जो बिल्कुल नापैद हो गई, खत्म, पहले मौजूद थी मगर आज नहीं। इसमें मारूफ कौमें कौमे आद, समूद, इमालका नाम की हैं, जो कुरान पाक के तालिब इल्मों की निगाहों से, यानी उनके कान इन लफ्जों से मानूस होंगे कि ये वो कौमें थी जो अपने दौर में नबी आए, नबियों को झुटलाया और उसके बाद वो कौमें खत्म हो गई। गोया के अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में आए तो अरबों की इस किस्म की निशानियां भी बाकी नहीं थी। हाँ, इनके जिक्र सुनते थे ये लोग, मक्का वाले जब सफर करते, तबलीग इधर जाते तिजारत के लिए, तो इन कौमों के नाम सुनते थे। इसीलिए अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इन कौमों के तस्करे किए हैं। आप पढ़ेंगे इंशाल्लाह, कौम समूद का किस्सा है, कौम आद का है, कौम इमालका का किस्से कुरान पाक में मौजूद है। एक दूसरा ग्रुप था अरबों का जिनका नाम था अरब मुस्तारिबा। मुस्तारिब लफ्ज कहते हैं उधार को, मतलब किसी चीज को उधार ले लेना। ये वो लोग थे जो असल में अरब नहीं थे लेकिन दूसरी जगह से वहां आके आबाद हुए थे। तफसीलात की हमें जरूरत नहीं, यानी ये ऐसे ही कि जैसे हम लोग अपने मुल्कों में रहते हैं लेकिन हम किसी वेस्टर्न कंट्री में आ जाते हैं, आप यहाँ मौजूद हैं। अब आप में से अक्सर जो यंग्स होंगे वो नॉर्वेजियन बोलेंगे ना, और दो चार नस्लों तक और भी बोलेंगे, लेकिन आप लोग कौन से नॉर्वेजियन है? मुस्तारिबा। आप किसी और जगह से उठ के यहाँ आए और यहाँ के कल्चर और यहाँ की लैंग्वेज को अडॉप्ट कर लिया। तो अरबों की कुछ ऐसी किस्में मौजूद थी कि जो आए कहीं और से थे और आबाद वहां पे हो गए। ठीक है, ये है अरब आरेबा। मैंने थोड़ा सा लफ्ज गलत बोला, आप ये जो दूसरे बोल रही हूँ अरब आरेबा थे, लेकिन मुस्तारिबा जो थे ना, जो भी असल तीसरे हैं, जो असल जिसमें से अल्लाह के नबी आए थे, ये हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद थी। अगर ये नाम मुश्किल लगे तो इनको याद रखना भी कोई जरूरी नहीं है। सिर्फ आपके लिए इस वक्त जो बात आपके इस मौजू से मुतल्लिक है वो क्या है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अरबों के एक गिरोह मुस्तारिबा में से पैदा हुए जिनका सिलसिला नसब हजरत इस्माइल से जुड़ता था। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम का जिक्र आता है तो जरूरी है उस वाक्य का तस्करा जो हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के उस बंजर और बेआबाद जगह पे आबाद होने का जरिया बना। अल्लाह ताला के प्यारे नबी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे, और जो जितना प्यारा होता है ना उसकी कुर्बानी और उसका इम्तिहान भी उतना ही बड़ा होता है। औलाद की नेमत से महरूम थे, तकरीबन 80 साल के लगभग हो चुके थे, अभी औलाद नहीं थी। बिलाखिर अल्लाह ताला ने उनकी बीवी हजरत हाजरा अलैहिस्सलाम के बतन से इनको एक बेटा दिया। हाजरा के बारे में भी
मुख्तलिफ रिवायतें मिलती हैं, बाज कहते हैं ये बीवी थी, बाज कहते हैं ये लौंडी थी जो फिरौन ने दी थी। इस किताब में जब तफसील से पढ़ेंगे तो आपको इनके बारे में मजीद तफसीलात मिलेंगी, जिसका इस वक्त हमारे मौजू से कोई इतना गहरा ताल्लुक नहीं, लेकिन सिर्फ दिलचस्पी के लिए जिनको सीरत, जिनको हिस्ट्री पढ़ने का शौक है तो वो इसमें मजीद बातें पढ़ना चाहें तो पढ़ें। लेकिन इस वक्त जो बात है हमारे सामने वो क्या है कि बुढ़ापे की औलाद को और अपनी प्यारी बीवी को इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से उस जगह पे छोड़ दिया जहां आज खाना काबा आबाद है। यहां ये भी जहन में रखिएगा कि खाना काबा जो इस वक्त हमें दिखता है ये दुनिया बनने के शुरू से था। सबसे पहले इसको फरिश्तों ने बनाया, फिर उसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाया। अब हुआ क्या कि जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर तूफान आया, उनकी कौम के ऊपर एक ऐसा तूफान था कि पूरी जमीन में पानी फैल गया था, तो उस वक्त इस काबे की ऊपर की इमारत जो थी वो गिर गई। लेकिन इसकी रूट्स तो मौजूद थी, फाउंडेशंस मौजूद थी, लेकिन अब पता नहीं था वो किधर है। जरा सोचिए अल्लाह कैसे अपने बेआबाद घरों को आबाद करवाता है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम अपनी बीवी और अपने बच्चे को उस जगह छोड़ा है, मासूम सा बच्चा था। बीवी हाजरा ने पूछा भी कि अल्लाह के नबी आप ये बताएं कि आप हमें यहाँ क्यों छोड़ के जा रहे हैं, बस खामोश थे। कहा बस इतना तो बता दें कि अल्लाह के हुक्म से छोड़ रहे हैं या हमसे नाराज होके हमें छोड़ रहे हैं। कहा अल्लाह के हुक्म से छोड़ रहा। कहा अच्छा, फिर फिक्र नहीं, मुझे यकीन है कि अल्लाह हमें जाया नहीं करेगा। और एक औरत का सब्र और एक बच्चे का सब्र आज रहती दुनिया के लिए हिदायत और रहनुमाई का जरिया बना। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां से चले गए और हजरत इस्माइल मासूम दूध पीता हुआ बच्चा, उसी मौके पे फिर बीबी हाजरा ने अपने बच्चे के लिए पानी की तलाश में सफा और मरवा के बीच में चक्कर लगाए। जब नीचे जाती तो बच्चा ना नजर आता तो तेज तेज भागती, जब पहाड़ी के ऊपर चढ़ जाती जहां से बच्चा दिखता तो आहिस्ता हो जाती। अल्लाह को यह अदा इतनी प्यारी लगी कि क्यामत तक के मर्दों को भी उस औरत के नक्शे कदम पे चला दिया। हज या उम्रा पूरा ही नहीं होता जब तक सफा और मरवा की सही ना कर ली जाए। गोया के अल्लाह ने बता दिया कि जो घराने अल्लाह के नाम पे सबर करते हैं तो उसका असर बाद वाले लोगों को मिलता है। इसी मौके पे फिर हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की एड़ी के रगड़ने से हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए से जमजम का चश्मा आबाद हुआ। तो उस नस्ल से अल्लाह ताला ने अपने नबी को चुना। अब जरा सोचिए कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम मवाहिद थे, तौहीद वाले थे, अल्लाह को एक मानते थे, बेटा भी इसी दीन पे था। ये वही नन्ना इस्माइल है कि जो चंद साल का जब हुआ तो अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की एक और आजमाइश कर दी कि इस बच्चे की गर्दन पे छुरी चलाओ, और जब बच्चे से कहा कि बेटा आपका क्या मशवरा है तो कहा या अबतिफ अलमा तो उमर, ए अब्बा जी वो कर लीजिए जिसका आपको हुक्म दिया गया और आप मुझे सब्र वाला पाएंगे। इस पे बड़ी प्यारी हफीज जालंधरी की एक पोइम भी है कि सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फर्जंदी, ये मकतब की करामत थी या पता नहीं आगे क्या है कि एक माँ की तरबियत थी। आज माएं कहती हैं कि हम बच्चों की तरबियत कैसे करें, शोहर दिलचस्पी नहीं लेते, या कोई कहता है मैं तो सिंगल मदर हूं। लेकिन बीबी हाजरा ने अपने बच्चे की बड़ी प्यारी तरबियत की और ये बच्चा वहां भी एक निशानी बन गया जब अल्लाह ताला ने उनकी जगह पे एक दुम्बे को रख दिया और हजरत इस्माइल बच गए। फिर उसके बाद जब हजरत इस्माइल अभी बड़े हो रहे थे तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां आते जाते थे। तारीख में 3 दफा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का कम अज कम वहां आना और अपने बच्चे की खबर लेना, फिर हजरत इस्माइल के जवान होने पर वहां आए। घर में आए तो एक खातून थी, हजरत इस्माइल का नाम लिया, पूछा वो है, ये नहीं बताया मैं उसका बाप हूं। कहा तुम्हारा शौहर है? कहा कि वो तो कहीं बाहर गए हैं। कहा अच्छा बताओ कैसी गुजर रही है? कहेंगे क्या बताएं, बड़े मुश्किल हालात हैं।
कुछ खाने को ही नहीं है घर में, ना शुक्री की बातें बोली। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम जब वहां से निकले तो ये बात कह के आ गए कि तुम्हारा शौहर आए तो उसको सलाम कहना और उसको कहना अपने घर की चौखट बदल ले। बीवी को क्या पता कि ये क्या पैगाम है, शौहर आए उसको बता आज एक बुजुर्ग आए थे, कोई बाबा जी थे, और आपको सलाम दिया और जाते हुए ये पैगाम दे गए कि अपनी चौखट बदल लो। कहा अच्छा, वो तो मेरे बाप इब्राहिम थे और वो तुम्हें बदलने का हुक्म दे गए, तूने यकीनन कोई नाशुक्री का जुमला बोला है, लिहाजा मैं तुझे छोड़ता हूँ। तलाक दी, एक और औरत से शादी की, कबीला जुरहम था और ये वो पहला कबीला था जो मक्का में आके आबाद हुआ। जब जमजम का कुआं जारी हुआ तो अब उस दौर में तो पानी ऐसे ही था कि जैसे आज के दौर में गैस के कुएं, तेल ऑयल, हाँ जहां पानी होता था वहां आबादी होती थी, सहराओं में ऐसे ही था। एक कबीला वहां से गुजरा, देखा एक औरत बैठी, एक बच्चा बैठा और चश्मा। कहा कि अगर तुम हमें इजाजत दो तो हम पानी ले लें। कहा कि ले लो। इसी तरह से फिर वहां आबादी शुरू हुई और उसी कबीला जुरहम की फिर औरत से हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने शादी की। चंद साल के बाद दोबारा इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां आए, ये तीसरा सफर था। पहले सफर में बच्चे को छोड़ा, दूसरा मिला जब बच्चे की गर्दन पे छुरी चलाई, तीसरा वो मिला जब पहली बीवी से मुलाकात हुई उनकी और नशुक्री की, चौथा सफर वो मिलता है कि जब हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम फिर भी नहीं थे घर में और बीवी से जब पूछा कि सुनाओ कैसी गुजर रही है तो कहने लगी अल्लाह का बड़ा शुक्र है, उसने शुक्र गुजारी के कलिमात अदा किए। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम वहां ये पैगाम देके आए कि तुम्हारा शौहर आए तो मेरा सलाम कहना और उसको कहना कि अपनी चौखट को मजबूत कर लो। चौखट मीन ये जो घर दरवाजे की बॉर्डर होता है। तो ये चौथा सफर था जो हजरत इब्राहिम का हमें उस इलाके में मिलता है। और फिर इसके बाद पांचवा मौका मिला कि जब अल्लाह ताला ने हुक्म दिया इब्राहिम अलैहिस्सलाम को कि अपने बेटे के साथ जाके मेरा घर बनाइए, और वो वही दुआ जो आज ही आपने याद की है कि रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नक अंतस समीउल अलीम। तो आज जो खाना काबा हमें दिखता है ये उस बाप और बेटे की मेहनत का नतीजा, घर भी बन गया और वहां किस नाम पे बना होगा, तौहीद के नाम पे बना था ना, एक अल्लाह के नाम पे बना वो घर। लेकिन एक दौर ऐसा भी आया कि ये घर 313 बुतों से भर गया। अल्लाह के नबी जब वहां आए और आप दुनिया में आए तो उस वक्त बैतुल्ला में 313 बुत थे, हर कबीले का अलग बुत था। आप सोचेंगे ये कैसे हुआ, कभी आप सोचते, ये जो मुशरिकीन मक्का का लफ्ज हम बड़ी रौनत से बोल देते हैं ना, हाँ मुशरिकीन थे, आपको पता है ये कौन थे, ये हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद थे जी, ये नबी की औलाद थे। मुशरिक ने कोई काफर नहीं थे, ये अल्लाह को मानते थे, लेकिन अल्लाह को मानने के साथ साथ शिर्क भी आ गया। जैसे आज मुसलमानों में कितने ही मुसलमान हैं कि मुसलमान भी हैं और कब्रों पे भी जाएंगे और शिर्क के बाकी मामलात भी करेंगे। ऐसे मौके में अल्लाह ताला ने अपने नबी को चुना कि जो इन तमाम चीजों को सामने लेके जिस दौर में अल्लाह के नबी आए, शिर्क का दौर दौरा था, कत्लो गारत इतना आम था, छोटी छोटी बात पे कत्ल कर देते थे, लड़ाई झगड़े इतने थे जिसको आज के दौर में जंगे और वॉर्स कहेंगे, कि बस दफा सिर्फ इतनी सी बात पे जंग लग जाती थी कि एक शख्स कहता था कि तुम्हारे खेत की के दरख्त से उड़कर चिड़िया मेरे दरख्त खेत के दरख्त के ऊपर क्यों बैठी। और वो मौलाना हाली की आपको नजम भी याद होगी ना, कहीं पानी पिलाने पे झगड़ा, कहीं घोड़े आगे दौड़ाने पे झगड़ा, यानी इतने अंधेरे थे कि आप उसका अंदाजा नहीं कर सकते। बेटियों को जिंदा होते ही, पैदा होते ही मार देते थे। सूद इतना ज्यादा था कि सारी मईशत सूद पे चलती थी। जिना और बदकारी इतनी ज्यादा हो चुकी थी कि जिसका अंदाजा सिर्फ अगर आप उस दौर के होने वाले निकाहों के बारे में लगा लें तो शायद आप उसका अंदाजा लगा लें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में आए तो उस वक्त किस किस्म के निकाह थे
इंशाल्लाह हम अगली नशिस्त में उसको देखेंगे। वक्त हमारा पूरा हो चुका है कि आपके ऊपर ऐसे ऐसे इंकशाफात होंगे कि आज के दौर में क्या फहाशी है और क्या बदकारी है। और मैं चाहूंगी कि ऐसे मजामीन को सुनने और सुनाने के लिए आप अपने दूसरे साथियों को भी रग़बत दिलाएं, क्योंकि जब हम अपने इर्द गिर्द बहुत ज्यादा गलत चीजें देखते हैं ना, तो हमें रास्ता नहीं मिलता। ऐसी जैसे अंधेरों में और रास्ता नहीं मिल रहा। तो इंशाल्लाह जब आप इस सफर से गुजरेंगे तो आप चाहते हैं कि अगर आपके साथ दूसरे भी साथी हों कि जिनसे शेयर करके फिर आप आगे काम करें, तो जरूर दावत दीजिए। ये वो चीजें हैं जो किताबों के वर्कों में बंद है, उसको खोलने की जरूरत है। अल्लाह ताला हमारे लिए इस काम को आसान फरमाए। सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जत अम्मा यसिफून, वसलामुन अलल मुरसलीन, वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।